मेरे मंगलौर के वीर सपूतों, मैंने 167 क्वेश्चन तैयार किया है। 167 क्वेश्चन मेरे पास है। अगर कोई कांग्रेसी जो जिंदा है और जो चला गया, कोई माई कला जवाब दे देगा, मैं राजनीति छोड़ दूं मित्रों, अगर एक क्वेश्चन का जवाब दे दे। और मैं आपको, मेरे मंगलौर के वीर सपूतों, मैं आपको भी 10-20 क्वेश्चन बताए देता हूं। मेरे मीडिया के मित्र हैं, उनके सामने बता रहा हूं आपको। मैं भी 10-20 क्वेश्चन बताए देता हूं। कोई कांग्रेसी नहीं बताता है धारा 370 क्यों लगाई गई। कोई कांग्रेसी नहीं बताता है 1 जनवरी 1949 को सीज फायर क्यों किया गया। कोई कांग्रेसी नहीं बताता है 18 अप्रैल 1950 को लियाकत समझौता क्यों किया गया। कोई कांग्रेसी नहीं बताता है सिंध नदी के जल के बंटवारे में 2/3 से ज्यादा पानी पाकिस्तान को क्यों दिया गया। कोई कांग्रेसी नहीं बताता है 72,400 वर्ग किलोमीटर जमीन कट करके पाकिस्तान के कब्जे में कैसे गई। कोई कांग्रेसी नहीं बताता है कि भारत और चाइना का युद्ध 61 और 62 में हो रहा था तो नेहरू जी कबूतर क्यों उड़ा रहे थे। कोई कांग्रेसी नहीं बताता है। कोई कांग्रेसी नहीं बताता है 32,300 वर्ग किलोमीटर जमीन कट करके भारत माता का चाइना के कब्जे में कैसे गया। कोई कांग्रेसी नहीं बताता है। कोई कांग्रेसी नहीं बताता है ताशकंद के समझौते में जीती हुई बाजी कैसे हार गए। कोई कांग्रेसी नहीं बताता है लियाकत समझौता, ताशकंद समझौता और शिमला समझौता में जीती हुई बाजी क्यों हार गए। कोई कांग्रेसी नहीं बताता है 25 जून 1975 को इमरजेंसी क्यों लागू की गई। कोई कांग्रेसी नहीं बताता है। मेरे मित्रों, भारत जब आजाद हुआ था तो भारत और पाकिस्तान के बॉर्डर पर रेड क्लिप रेखा खींची गई थी। मैं पूछना चाहता हूं राहुल से, मेरी रेड क्लिप रेखा कहां गई। कोई कांग्रेसी नहीं बताता है। कोई कांग्रेसी नहीं बताता है। कोई कांग्रेसी नहीं बताता है चाइना और भारत के बॉर्डर पर मैकमोहन रेखा थी, वो मैकमोहन रेखा कहां गई। वहां तो एक्चुअल लाइन ऑफ कंट्रोल कैसे आ गया। और भारत और पाकिस्तान के बॉर्डर पर एलओसी कैसे आ गई, लाइन ऑफ कंट्रोल कैसे आ गया। कोई कांग्रेसी नहीं बताता है। कोई कांग्रेसी नहीं बताता है मुद्राकांड, गोदड़ाकांड, पिस्तौल घोटाला कांड, यूरिया घोटाला कांड, बोफोर्स घोटाला कांड, चीनी घोटाला कांड, सांसद खरीद फौज घोटाला कांड, 2G स्पेक्ट्रम घोटाला कांड, राष्ट्रमंडल खेल घोटाला कांड, इसरो घोटाला कांड, सांसद खरीद फौज घोटाला कांड, कोयला घोटाला कांड, सांसद खरीद घोटाला कांड, इतने सारे। कोई कांग्रेसी नहीं बताता है। अरे कोई कांग्रेसी नहीं बताता है मंगलौर में, कर्नाटक में किसान आत्महत्या क्यों करता है। कोई कांग्रेसी नहीं बताता है। मुकाबला करना चाहते हो, मोदी से मुकाबला करना चाहते हो। अरे मोदी ने तो कहा ईंट का जवाब पत्थर से दिया जाएगा, अब गोली का जवाब गोले से दिया जाएगा। मेरे मित्रों, गोले से दिया जाएगा।